रोहन अपनी गर्लफ्रेंड के साथ ऑफिस में हंसी मजाक कर रहा होता है और उसकी बीवी जैसे ही ऑफिस ये के तो बाहर ऑफिस आती में है आ गई। गार्ड रोहन को फोन करके बता देता है। तब रोहन घबराकर अपनी गर्लफ्रेंड को इशारा करता है, अरे कुछ ये काम तो करते सब हुए बता दिखाओ दिया इसको। जल्दी। और दोनों अचानक फाइलें उठाकर काम करने का दिखावा करने लगते हैं। तभी खुशी आ जाती है, मैं मार्केट जा रही थी, सोचा तुमसे मिल लूं। अरे वाह, ये तो सरप्राइज है, आओ बैठो। तभी गर्लफ्रेंड दिखावटी स्वर में, सर मैं कुछ जरूरी काम निपटा लेती हूँ, आप मैडम से बात काम करिए। निपटाने दोस्तों, जा रिश्तों में रही है। विश्वास सबसे अहम होता है। जो इस बात को मानते हैं वो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में लिखें ट्रस्ट इज लाइफ। फिर खुशी ऑफिस से चली जाती है, लेकिन मन में ये तो संदेह चली गई भी। यहाँ से। एकाएक वह दिव्या को वापस ऑफिस की तरफ जाते हुए देख लेती है। अरे हो ना हो, इसका जरूर हमारे पति से चक्कर चल रहा है, और उसका पीछा करना शुरू कर देती और दोनों ये को तो रंगे रंगे हाथ हाथों पकड़ ली पकड़ आगे लेती से। है। रोहन सफाई देने लगता है, तब वह कहती, मुझे पागल समझ रहे हो, अब तुम इसके साथ ही रहो, और वहां से चली जाती है। रोहन परेशान होकर गर्लफ्रेंड से कहता है, अब तुम भी यहाँ मत रुको, चली जाओ।